वर्षा दिने संक्रमण समस्या अधिक देखा देई थाए। एने आमर पूर्वर प्रस्तुत न हेबा फल अनेक समस्या उपजी थाए। बदलुथिबा सीजन रे निजकु सुस्थ और संक्रमण मुक्त रखिबा पई खाद्यपेय उपरे विशेष ध्यान देबाकू पड़ी थाए, जहा आपणकू संक्रमण ठारू दूरेई रखि पारिबो। जानंतु से संपर्क रे। वर्षा दिने खाद्य प्रस्तुत करिबा समय रे सेथिरे हेंगू, धनिया और जीरा अधिक परिमाण रे पकाइबा उचित, कारण यह पाचक शक्ति को सुदृढ़ करने सह संक्रमण रक्षा करिथाए। तेजपत्र वर्षा दिने पानी रे तेजपत्र फुटाई पीवा फल काश और थंडारू मुक्ति मिली थाए। वर्षा दिने थंडा काश हेउथिले महुरे अल्प डालचिन गुंड मिसाई पीले यह दूर होई थाए। जुआणी वर्षा दिने उपजुथिबा पेट दरज जंत्रणा पई जुआणी लाभदायक होई थाए। मोर এই ভিডিওটি आपण माननकु भलो लागुथिले गोटिए लाइक करिवा सहित सब्सक्राइब करिवे, शेयर करी अन्य माननकु जणाइबे मध्य।